हेलो गाइस, दिस इज सुमित कुलदेव। दोस्तों आज का प्रैंक तो समझ ही गए होंगे आप लोग, तो जाओ वीडियो देखो, मिलते हैं वीडियो के बाद। बाय बाय। सॉरी बहुत। एक मिनट, किधर गया मैं? सॉरी यार, सर्दी। सॉरी भाई, साफ कर ले यार। मैं यहाँ से सॉरी बहुत, सॉरी सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई। एक्चुअली हम लोग प्रैंक शूट कर रहे हैं, तो ये ठीक नहीं रहता, तो ये थूक नहीं था। आपने देख लिया था क्या स्प्रे हाथ में? नहीं, हाँ ये चीजें मैं फर्स्ट टाइम नोटिस कर रही हूं। अच्छा चलिए, कोई बात नहीं, सॉरी। इधर से आ रहा था, इधर से। अरे यार बहुत सर्दी हो गई यार, एकदम से। सॉरी हो गए मेरे सामने नहीं। अरे नहीं आया मुझे। सॉरी बहुत गंदा डाल। अरे पूरा ऊपर हो गया तुम्हारे यार, सॉरी। बहुत गंदा डाला था। अरे स्प्रे थूक नहीं था, स्प्रे था। प्रैंक चालू है तो दोस्तों आपको वीडियो में मजा आया कि नहीं? अगर वीडियो में मजा आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, वीडियो को लाइक कर दो, और हमारे इंस्टाग्राम की आईडी जो कि डिस्क्रिप्शन में है, तो जाके हमें वहां पे फॉलो करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी। बाय बाय।